हेलो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए अलार्म क्लॉक। चलिए मैं दिखा देता हूँ कैसे है लुक और कैसे यूज़ करना है, मैं दिखा देता हूँ। ये देखिए, यहाँ पे गोल्डन टाइप का रहेगा ऊपर की साइड पे और नीचे स्टैंड रहेगा ब्लैक कलर का। फिर उसके बाद ये पीछे की साइड पे अपने को बैटरी लगानी रहेगी, जो कि रहेगी डबल ए बैटरीज। एक एक रहेगी, एक ही उसमें हो जाएगा। देन उसके बाद यहाँ पे ये वाला जो है वो क्लॉक सेट करेंगे, और ये वाला जो रहेगा अपना अलार्म सेट करेगा। यहाँ पे ऑन ऑफ का बटन है अलार्म का, इजीली आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। और देन उसके बाद ये जो है बटन रात को लाइट चालू मतलब क्लॉक देखने के लिए ये बटन यूज होता है। यहाँ पे सिंपली ये प्रेस करेंगे, इजीली आप टाइम देख पाएंगे रात को भी, मतलब एक्स्ट्रा लाइट्स की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सो ऐसे यूज़ होता है, बहुत ही इजी टू यूज़ प्रोडक्ट है। आप इसको डेस्क पे, अपने ऑफिस के डेस्क पे भी रख सकते हैं। बहुत ही क्लासिक प्रोडक्ट है। सो थैंक यू सो मच।